हेलो फ्रेंड, तो आज मुझे अपने कॉकटेल बर्ड की मटकी चेक करनी थी। इन्होंने 4 अंडे दिए थे, जिसमें से 2 अनफर्टाइल अंडे थे, इसलिए मैंने फेंक दिए। तो आज मुझे चेक करना था कि अंडों में से बच्चा निकला कि नहीं। तो जब जैसे ही मैंने मटकी आज चेक करी तो मैं सरप्राइज रह गया, क्योंकि मेरे कॉकटेल बर्ड ने एक बेबी हैच कर दिया था और एक चिकन का निकल गया था और एक और पड़ा है। और अगर आपको आगे की अपडेट चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और प्लीज़ मुझे फॉलो कीजिए। थैंक यू।